भाई और आजकल का छोरा साहब में एक बात कहबो जाऊं जो अरे माने भी ध्यान से पटेल था गन पीसा से तो एक काइयो फाई के माने वो तानसेन मिलाओ जो और थे सिगरेट जो रोड का माले अरे और फकरे और सुधर जाओ थे चलो थाके तो इज्जत को नहीं माँ बाप की इज्जत के क्यों राग धूल कर बाग लाग रहा जो है। अरे जे बेटा और खुद कमाओ लाग जीती ने खुद कमा करो लागे चला जना मैं बताऊं लो था ने और खुद का दम माले करो क्यों करो जना तो थे अब माँ बाप का पैसा माले कहीं ऐस करो जो थे हैं जो को थे यार बायलान 10 न बेड़ा करे 10 न तानसेन को हो जो 20 न करो जो बर्थडे पार्टी बनाओ जो खड़ा कहीं चला करो जो अरे बेटा और तो बाप से मान ले आ उठल बाप वाली चाल रही है जिस दिन खुद कमाओ लागे तो थाको गोबर सूख जा लो